Hello dear students and welcome back to my channel. As you know, I am making final exam preparation videos for TS Inter First Year English. The playlist is available in the comment section. You can go through the playlist and complete your whole syllabus. So आज की हमारी वीडियो है क्वेश्चन नंबर 16 जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आता है ऑड साउंड्स आउट। ये बोर्ड एग्जाम में 4 मार्क्स का आता है। सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑड साउंड आउट हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एंड बस ये एक ही वीडियो काफ़ी है to get 4 out of 4 in this bit. I will be making more videos students, so just hit the bell icon ताकि आपको notification सबसे पहले मिले. Circle the words that sound different with regard to the sound of the bold letters. Exercise 1. So हर exercise में आपको ऐसे 6 bits मिलेंगे जिसमें से any 4 आपको final exam में करना है. इसमें 3 words दिए जाते हैं. तीनों भी words में जो भी bold letter है उसका sound तीनों में से कोई एक में अलग होता है, तो जो अलग होता है उसे आपको सर्कल आउट करना है. फर्स्ट वन कैरेक्टर, चैप्टर, अचीव. सो तीनों में CH जो है वो बोल्ड है, राइट? सो जिस भी वर्ड में CH का साउंड डिफरेंट है उसको आपको सर्कल करना है. कैरेक्टर में CH का साउंड है क, चैप्टर में CH का साउंड है च और अचीव में भी CH का साउंड है च. So odd sound is character because उसमें CH का sound different है. Chapter and achieve में sound same है CH का. Second one grow, govern, gentle. So तीनों में letter G जो है वो bold है. So grow में G का sound है ग, govern में भी G का sound ग है, लेकिन gentle में G का sound ज है. So odd sound है gentle. Third one such, much, epoch. सो तीनों में भी CH जो है वो बोल्ड है. सो सच एंड मच में CH का साउंड सेम है, लेकिन epoch में CH का साउंड क है. सो ऑड साउंड है epoch. थर्ड वन लाइक, लिंक, लिमिट. सो लेटर I का साउंड लाइक में I है, लिंक और लिमिट में I का साउंड E है, सो डिफरेंट है लाइक. फिफ्थ वन सेंटर, क्लास, कम. C का साउंड सेंटर में है स, क्लास और कम में C का साउंड है क. सो ऑड साउंड है सेंटर. सिक्स्थ वन मेनी, येट, क्वालिटी. सो इन ऑल द थ्री वी हैव टू सी द साउंड ऑफ लेटर Y. मेनी में Y का साउंड है E, येट में Y का साउंड है य एंड क्वालिटी में Y का साउंड है E. सो डिफरेंट साउंड इज येट. Exercise 2 kite, no, knife. So in kite, K sound is pronounced as K. No and knife में K letter को pronounce ही नहीं किया जा रहा. Okay? So different sound is kite. Second one that, think, thousand. So that में TH का sound है द, think में TH का sound है थ, thousand में भी थ है sound. So different क्या है? That. थर्ड वन easy, escape, sand. सो easy में S का साउंड है Z, escape में और sand में लेटर S का साउंड है S. ओके, सो easy इज डिफरेंट. go to, no. go एंड no में O लेटर का जो साउंड है वो सेम है, लेकिन to में शॉर्ट है O का साउंड, सो to इज डिफरेंट. देन hope, rod, rope. होप एंड रोप में ओ लेटर का साउंड ओ है, लेकिन रॉड में ऑ है साउंड. ओके, सो रॉड इज डिफरेंट. अर्न, अर्थ, ईच. सो ई ए का साउंड तीनों में आप देखो किस में अलग है? अर्न एंड अर्थ में सेम है, लेकिन ईच में डिफरेंट है साउंड. एक्सरसाइज 3 रियल, पीस, फियर. इसमें ई ए का साउंड देखो आप किस में डिफरेंट है? रिया में ई आ साउंड, फिया में ई आ साउंड है, लेकिन पीस में ई साउंड है खाली. ई ए का साउंड सिर्फ ई आता है इसमें. सेकेंड वन फेल, हेयर, अफेयर. इसमें रॉन्ग लेटर्स बोल्ड है. ओके, सो ए आई एंड ए आई आप देखो खाली. हेयर एंड अफेयर में सेम है साउंड, ए आई का साउंड सेम है, लेकिन फेल में ए है साउंड. ओके, सो फेल इज डिफरेंट. थर्ड वन स्टाउट, आउट, wood. So आउ एंड आउ साउंड सेम है, लेकिन वुड में साउंड है ऊ, ओ यू का साउंड है ऊ.
थिन, दिस, थिक। थिन और थिक में थ साउंड है, लेकिन दिस में द साउंड है टीएच का। लाइफ, ड्रिंक, सिंक, तीनों में भी लेटर आई का साउंड देखो आप, लाइफ में अलग है। ड्रिंक और सिंक में आई का साउंड ई है, लेकिन लाइफ में आई है। डू, नो, फोन, इसमें बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं। नो एंड फोन में साउंड सेम है, लेटर ओ का साउंड है ओ, बट डू में साउंड है ऊ, सो डू इज डिफरेंट। एक्सरसाइज 4, यूज, अस, यूनियन। सो तीनों में भी लेटर यू का साउंड देखो आप, ओके खाली लेटर यू। बास जगह पर रॉन्ग लेटर्स बोल्ड है, जैसे कि अज में गलती से एस बोल्ड है यहाँ पर, लेकिन यू ही होना चाहिए सब में बोल्ड, ओके वो प्रिंटिंग एरर है। अज में है बिकॉज इसमें यू लेटर का साउंड है अ। बाकी यूज एंड यूनियन में यू लेटर का साउंड य है, ओके यूनियन, यूज। इंक, आइलैंड, इफ। सो इंक और इफ में आई का साउंड सेम है, लेकिन आइलैंड में डिफरेंट है, आई है साउंड। थरो, दिस, थिन, दिस। सिट, फिट, राइट, राइट इज डिफरेंट। रोज, चोज, लूज, सो इसमें लेटर ओ का साउंड डिफरेंट है, इट इज ऊ। देन वीक, मीक, डियर, सो डियर साउंड इज डिफरेंट, इसमें डबल ई का साउंड जो है डियर में ई आ है, ओके बाकी सब में ई है साउंड, सो दैट्स व्हाई दिस इज डिफरेंट। एक्सरसाइज 5, विलेज, सुएज, गार्बेज। सो इसमें लेटर जी का साउंड देखो आप, किसमें डिफरेंट है, विलेज जी का साउंड है ज, सुएज जी का साउंड है ज, गार्बेज गार्बेज में जी का साउंड है ग। मैसिव, पैसिव, इनवाइट, तीनों में भी आप सिर्फ लेटर आई का साउंड देखो। मैसिव, पैसिव, इनवाइट, आई का साउंड इनवाइट में अलग है। दीज, थाउजेंड, अदर, दीज में टीएच साउंड है द, अदर में भी टीएच साउंड है द, लेकिन थाउजेंड में थ है साउंड। पब्लिक, पुल, पुट, तीनों में भी अब लेटर यू का साउंड देखो। पब्लिक अ साउंड है, पुल, पुट दोनों में सेम साउंड है, सो पब्लिक में अ है यू का साउंड। स्टेट, टेक, वॉक, सो वॉक में डिफरेंट है ए का साउंड। एज, केज, गो, गो इज डिफरेंट। एक्सरसाइज 6, चीप, चेन, chaos, chaos is different. Organ, order, owl, owl is different. Huge, honor, hungry, honor is different. Why honor is different? Because इसमें लेटर H को pronounce ही नहीं किया जाता, it's honor, okay. Public, pure, tube, so public. Yell, money, yet, so yell, because money and many में sound same है y का, e sound है. Listen, after, taken, so listen, because इसमें t लेटर को pronounce ही नहीं किया जा रहा, okay. Exercise 7, head, bead, lean, so bead and lean में sound e है, e का sound e है, head में sound a है. Time, it, I, किसमें साउंड अलग है, इट में, बिकॉज टाइम एंड आई में आई का साउंड आई है, लेकिन इट में आई का साउंड ई है. वे, वेस्ट, वांट, वे एंड वेस्ट में साउंड ए का सेम है, वांट में डिफरेंट है. आई, गेट, चेक, गेट एंड चेक में सेम साउंड है, आई में ई का साउंड आई है, ओके. मार्च, स्टार्ट, नेशन, सो मार्च और स्टार्ट सेम है, नेशन में ए साउंड है. बीइंग, जी का साउंड है ग, स्टेज जी का साउंड है ज, मॉर्निंग जी का साउंड है ग, सो स्टेज इज डिफरेंट. एक्सरसाइज 8, डियर, फीट, स्ट्रीट, डियर. barely, मनी, रिलाई, रिलाई. लुक, बुक, डोर, डोर. एंड, अबव, एप्पल, एंड एप्पल सेम है, अबव ए का साउंड अ है. वन, ऑरेंज, ऑक्स, वन. लेट, बैट, मेक, bat is the answer. Exercise 9, suggest, beggar, luggage. So the letter G sound is different in the word suggest, cap,
tap, tape. So A letter sound is different. Shake, take, talk. So A letter sound is O over here. House, R, mouse. So in the word R, H is not pronounced. So it is different sound. By, try, ray. So Y का sound ray में different है. Thin, this, thick. So TH का sound word this में different है. Exercise 10. Call cinema cute. Cinema. Leisure, sugar, sure. So तीनों में भी लेटर एस का साउंड डिफरेंट है. लीजर में एस का साउंड ज है इसमें. शुगर एंड श्योर में इट इज श. आर्म, अबाउट, अलाउड. सो अबाउट एंड अलाउड में अ का साउंड सेम है लेकिन आर्म में आ है साउंड. एग्जिट, एग्जाम, एक्सरसाइज. एक्सरसाइज बिकॉज एग्जिट एंड एग्जाम में एह साउंड पहले प्रोनाउंस किया जाता है लेकिन एक्सरसाइज में एक्स साउंड पहले प्रोनाउंस किया जाता है. मील, मेजर, मेंट. सो मेजर और मेंट में ई ए का साउंड सेम है, ए साउंड है. मील में ई साउंड है. ड्रेड, ब्रेक, ब्रेड. विच इज डिफरेंट? ब्रेक बिकॉज ए साउंड इज देयर. Now hit the bell icon students ताकि next most important video की notification आपको सबसे पहले मिले. Don't forget to check out my playlist given in the comment section for TS Inter First Year English.